सो हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल विद अनदर वीडियो। सो आज रमज़ान का जो है डे 4 है। प्रीव्यू में आप लोग देख सकते हैं कि आज हम लोगों ने ये किया है और अब हम लोग देखेंगे आगे के व्लॉग में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने वीडियो को। सो यस, सो गुड मॉर्निंग एवरीवन। अच्छा जी, आज 74 दिन है रमज़ान का और सुबह सुबह की 34 सहरी आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। तो सुबह का टाइम था और मुझसे बिल्कुल भी मूड नहीं हो रहा था मेरा कि मैं कुछ इतना हैवी खाऊं, तो मैंने हाफ़ जो है ना तंदूर की रोटी ले ली थी, उसके साथ कीमा खाया। अच्छा, उसके बाद जो है ना डिहाइड्रेशन ताकि ना हो तो मैं वाटर बॉटल अपनी लेके बैठ गई क्योंकि कुछ ही टाइम रह गया था। मुझे नींद में इतनी ज़्यादा थी ना कि मैं इतनी लेट उठी, तो मैंने कहा यार पानी ज़्यादा ज़रूरी है आपकी बॉडी के लिए। तो मैंने जो है इतना जो है ना पानी आज था कि ख़त्म करना है, ठीक है, इतना तो कर लूँ। इवन तो पूरी बॉटल नहीं पी सकती मैं 10 या 15 मिनट में, पर इतनी अल ट्राई। उसके साथ मैंने पी है चाय। फिर उसके बाद जो है ना मैं बाहर बैल्कनी में खड़े होकर देख रही थी वेदर के कैसा है, तो मुझे नन्ना सा डॉग दिखा और ये बेचारा जो है सर्दी में इस तरह से लेटा हुआ था। तो खैर मुझे बड़ा दुख हुआ गाइस। फिर उसके बाद हो गया था फ़जर की नमाज़ का टाइम, तो फिर जो है मैंने फ़जर की नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ी हो गई। उसके बाद फ़जर पढ़ के सो गई थी। फिर उसके बाद सुबह जब मैं उठी यानी कि ज़ोहर में, तो ज़ोहर में मैंने सबसे पहले जो है कुरान पाक की तिलावत की। ठीक है यार, मेरा तीसरा सिपारा चल रहा था, मैं बहुत ज़्यादा पीछे रह गई हूँ क्योंकि यूनिवर्सिटी वगैरह भी जाना होता है ना, तो एक दिन में दो क्लासेस भी हो रही हैं और एक क्लास भी हो रही है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जा रहा है मेरा दिन। तो अब ये है कि मुझे जल्दी जल्दी कंप्लीट करना पड़ेगा, स्पीड पकड़नी पड़ेगी भाई, स्पीड पकड़नी पड़ेगी। तो खैर अभी 2-3 जो है पेजेस रह गए हैं, इसके बाद जो है मेरा दूसरा कुरान से पारा लग जाएगा। ठीक है, फिर आपकी बहन ने जो है ना नमाज़ पढ़ने स्टार्ट कर दी क्योंकि ज़ोहर का टाइम था और बहुत ज़्यादा टाइम कम था और काम थोड़े ज़्यादा थे आज। अच्छा, क्योंकि जो है ना आपकी बहन को आज जाना था किचन में और उनकी मतलब क्या बोलूँ यार, मैं मदर ने बोल दिया कि ऑरेंज जूस बनाओ, तो फिर मुझे ऑरेंज जूस बनाना पड़ा अपनी सुस्ती को छोड़ के। तो मैंने जो है ना कितने अच्छा सा इसको डिज़ाइन दे दिया यार। मतलब मैं बहुत ज़्यादा एस्थेटिक काम करती हूँ जब भी करती हूँ, वैसे तो करती नहीं पर जब करती हूँ तो अच्छा करती हूँ। ठीक है, फिर मैंने जो है ना ऑरेंज को इतना अच्छा शेप में दे दिया था। और फिर उसके बाद जो है ये मशीन थी हमारी जूसर, जिसमें हम लोग जूस निकाल रहे थे। मैं तुम लोगों को एक डेमो दे देती हूँ कि इस तरह से हमने ऑरेंज का जूस निकाला है। 1 hour later. बहुत ज़्यादा इजी सीन है, जल्दी मतलब आपका ये काम हो जाता है 20 या 10 मिनट्स में हो जाता है आपका काम। ज़्यादा से ज़्यादा अगर ऑरेंज ज़्यादा हो तो 20 मिनट लगते हैं, अदरवाइज़ बहुत जल्दी काम हो जाता है। ठीक है, तो फ़िलहाल के लिए मैंने इसका ऊपर कवर हटाया और जो है इसको निकालना जो है जग में स्टार्ट कर दिया। मैंने कहा एक बार जग में निकालूँ क्योंकि बाकी के जो पीसेस पड़े हुए थे ना इनका भी जूस निकालना था। तो आज देखो आपकी बहन कितना ज़्यादा काम करी, मतलब ओह माई गॉड, मैं तो थकी गई। फिर ना मैंने सोचा यार मैंने इतनी मेहनत करके इतना सारा जूस बनाया है और मैंने इतनी देर लगा दी इसमें, और जब मेरी बहनें पियेंगी तो 2 मिनट में मतलब गट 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 गट। अच्छा भाई, आपस की सीधी बात है यार, मैं तुम लोगों को बता दूं कि मुझे किचन बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बट ना मेरी मदर बनाई थी मैक्रोनी, तो मैंने कहा यार आप बना रही हैं तो एक काम करें ना, मुझे इसकी रेसिपी बता दें, मैं अपने व्यूवर्स को भी दिखा दूंगी। तो देखो लो फिर यार तुम लोग। A few minutes later. तो ये मैक्रोनी के लिए हमने सेसमी ऑयल डाला है इसमें और बटर डाला है। इसको इसके अंदर 1 टेबल स्पून हमने डाला है गार्लिक चॉप करा हुआ ना, तो इसको अच्छे से सॉटे कर लें। और मैंने ये डाली है टमाटो प्यूरी, घर की यूज़ करिए, और रेडीमेड भी लिए। इसका मैंने 1 टेबल स्पून डाला है और पास्ता भी डाला है, पास्ता पेस्ट 2 टेबल स्पून, और साथ में केचप डाला है 2 टेबल स्पून। तो डाल के अच्छे से इसको मिक्स करें। मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैंने एक डाली है चिकन क्यूब, उससे ना फ्लेवर ज़रा अच्छा आता है। फिर अच्छे से इनको मिक्स कर लें। फिर इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद ना फिर वो मैंने जो है चिकन मैक्रोनी नहीं बनाई, मैंने बनाया है इसके सॉसेज मैक्रोनी ना। तो सॉसेज को ऐसे आप कोई भी शेप में अच्छे से कट कर लें और फिर इसको मैंने सबको एयर फ्राई कर लिया था। फिर इसको एक साइड पे रख दें आप एयर फ्राई करके ना, तो इसका फ्लेवर बड़ा अच्छा आता है। फिर एक साइड पे आप पास्ता मैंने बॉईल कर लिया था, फिर उसको आप अच्छे से ठंडा पानी डाल के ना रख दें एक साइड पर। फिर इसमें ब्लैक पेपर डालिए, मैंने सॉल्ट डाला है और सोया सॉस डाला है, चिल्ली सॉस डाला है। फिर इसको अच्छे से मिक्स करके, और डार्क सॉस भी डाला है, आप ज़रूर डालिएगा, इससे फ्लेवर ना बहुत अच्छा आता है। फिर इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स भी डाला है, ज़रा स्पाइसी अच्छा लगता है। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर सारी वेजिटेबल जाएंगी। तो पहले मैंने कैरेट डाली है कि थोड़ी सी ये सॉफ्ट हो जाए, तो इसके बाद फिर बाकी सारी वेजिटेबल डालेंगे। इसको भी अच्छे से सॉटे कर लें। फिर अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें कैबेज डालिए, कैप्सिकम डालिए। फिर वेजिटेबल अच्छे से मिक्स करने के बाद सॉसेज डालें, फिर मैक्रोनी डालिए।
फिर इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें ताकि सॉस और सब चीज़ों का फ्लेवर इस पर आ जाए। फिर लास्ट में आप जो है ना ग्रीन ऑनियन डाल दें और ऊपर से थोड़े से सॉसेज और डाल दें। फिर बस ये डिश रेडी हो गई है। देख ली मैक्रोनी की रेसिपी, सीख लिया? अगर नहीं सीखा ना तो सीख लो, काम आएगा आगे जाके। सो इफ्तारी का टाइम हो गया था और आज बिल्कुल भी टाइम का मुझे पता ही नहीं चला कि कब क्या मतलब सहरी से इफ्तार तक का सफ़र जो है ना बिल्कुल आज इतनी जल्दी मतलब 2 मिनट में ख़त्म हो गया। मतलब 2 मिनट में भी नहीं, ऐसा नहीं कि मैंने पूरा दिन सो के गुजार दिया। स्पेशली ड्रिंक बहुत मज़े की थी, बहुत वीआईपी थी मैक्रोनी के साथ साथ, और जो खजूर थे और जो है ऑरेंज जूस था और इसके साथ जो है रूह अफ़ज़ा था। कभी कभी तो ना मैं सोचती हूँ कि यार हम लोग इतनी मेहनत करके मतलब कोई भी चीज़ बनाते हैं, स्पेशली अगर कोई मैं चीज़ बना लूँ ना कि इतनी देर बाद मैंने बनाई और वो 2 मिनट में ख़त्म हो जाती है, बड़ा गुस्सा पर हाँ तब बड़ा मज़ा आता है जब तारीफ़ सुन लो ना, तब अच्छा फील होता है। यार मेरा ग्लास देखो कितना क्यूट लग रहा है ना। अच्छा इसमें स्ट्रॉबेरी थी और जो है ना बनाना था और जेली थी और बहुत ही वीआईपी था। चिया सीड थे इसके अंदर, ठीक। ओह माय गॉड, ये क्या किया मैंने, दिखाने के चक्कर में गिरा दिया मैंने मैक्रोनी में दूध हो गया है यार ये तो। फिर इफ्तारी के बाद ये नहीं कि जाके सो जाओ यार, नमाज़ पढ़नी चाहिए उठ के मेरी तरह। देखो मैं नमाज़ पढ़ने चले गई, उसके बाद जो है फाइनली अपनी वीआईपी सी चाय बनाई और चाय बनाने के बाद बैठ गई हूँ मैं और उसके बाद जो है अपनी चाय पी आराम से। फिर काफ़ी देर बाद जो है मैंने ऑरेंज जूस पी लिया था, ठीक है, क्योंकि मेरी मदर ने मुझे ला के दिया था ये पीना पड़ेगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।